तो नमस्कार दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है एक नई वीडियो पर। दोस्तों आज हम आए हैं मेनपाट टाइगर पॉइंट, जो कि बहुत ही अच्छा जगह है, टूरिस्ट प्लेस है। मतलब आप यहाँ अगर एक बार आएंगे तो आपको बार बार आने का मन करेगा, क्योंकि यहाँ 200 से 300 फीट के ऊपर से मतलब झरना गिर रहा है, जो कि पानी का है। जैसे कि आपको मैं वीडियो में पूरा जगह दिखाऊंगा किस प्रकार से यहाँ पास क्या है। मतलब इसको थोड़ा सा देखने के लिए, झरना जो यहाँ पास का मेन है टाइगर पॉइंट, वहाँ पर इसको मतलब देखने के लिए थोड़ा सा मतलब आपको नीचे आना पड़ेगा। मतलब कुछ है सीढ़ी, मतलब 150 से 200 रुपये सीढ़ी है, उनको मतलब सीढ़ी से उतर करके आपको नीचे आना पड़ेगा, जहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा व्यू मिलेगा। मतलब आप यहाँ आकर अगर फोटोशूट वगैरह करना चाहते हैं तो अगर आप यहाँ आके आप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ का जैसे जो भी जगह है बहुत ही अच्छा है। जैसा कि आपको मैं बता रहा हूँ, यहाँ आएंगे आप तो आपको लगेगा कि हाँ मतलब कहीं मतलब टूरिस्ट प्लेस में आप आए हैं। तो चलिए आप वीडियो पर कंटिन्यू रहिए, आगे मैं आपको दिखाता हूँ मतलब कहाँ पर क्या है, क्या कैसे है और किस प्रकार से हम यहाँ मेनपाट आए। मेनपाट मतलब टाइगर पॉइंट, और यहाँ पर का सारा आपको दिखाऊंगा किस प्रकार से क्या है और कहाँ पर मतलब यहाँ पर आपको गाड़ी पार्किंग कैसे करना है। मतलब बाइक अगर आप लेकर के आ रहे हैं तो 20 रुपये आपको देना पड़ेगा, और कार लेकर आते हैं तो ही लगभग 50 रुपये आसपास के हैं। तो चलिए आप वीडियो पर कंटिन्यू रहिए, आगे मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से यहाँ पर क्या है।